हेलो दोस्तों, यस इलेक्ट्रॉनिक्स में सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। कैसे हैं दोस्तों? आई होप अच्छे होंगे। देखिए दोस्तों, हमारे पास एक एम्पलीफायर आया हुआ है रिपेयर होने के लिए। इसमें बोर्ड 4440 का लगा हुआ है। देख लिए दो एसी लगी हुई है इसमें 4440 की। तो दोस्तों, इसमें समस्या यह थी, कस्टमर जब लाया हमारे पास तो इसके बोला कि पैनल पे लाइट नहीं आ रही। तो इसको हमने चेक किया तो पैनल पे लाइट नहीं आ रही थी। तो हमने पैनल दूसरा नया, वो जो पुराना था वो ख़राब था, नया लगाया। तो इसमें पैनल तो जलने लगा, लेकिन इसमें कोई भी आवाज़ नहीं आ रही। इसमें साउंड प्रॉब्लम है। तो दोस्तों, आपके संतुष्टि के लिए हम साउंड चेक करके भी दिखा देंगे। तो दोस्तों, अपना कैमरा करते हैं सेट, फिर आप लोगों को दिखाते हैं। तो दोस्तों, आप ये देखिए, इसका पावर केबल है। इसको पावर में लगा, बोर्ड में लगा देते हैं। इसको देखिए, हमने लाइन दे दिया। देखिए, इसमें पैनल जल रहा है, देख लीजिए। अब इसको हम, ये हमारा साउंड है, देख लीजिए साउंड के तार आए हुए हैं स्पीकर के। वो देखिए हमारा साउंड रखा हुआ है, और इसके वहाँ से केबल आया हुआ है। ये देखिए वायर आया हुआ है वहाँ से। अब इसको लगाएंगे। ये हमारे इधर देख लीजिए, ये लाइट आ रहा है। और ये हमारे जो स्पीकर के कनेक्टर होते हैं, इनमें एक एक वायर लगा लेंगे। तो देखिए, हमारा पैनल, ब्लूटूथ वाला पैनल जल रहा है। वायर भी हमने स्पीकर के लगा लिए हैं, देख लीजिए। और कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। आप लोगों को ब्लूटूथ इसका कनेक्ट करा के दिखा देते हैं। इसका मोबाइल का ब्लूटूथ खोल लेते हैं। इसमें कनेक्ट हो चुका है हमारा। अब इसको क्या करना है, एक CNC म्यूज़िक लगाना है। देखिए दोस्तों, स्पीकर के भी तार लगा रखे हैं हमने। देखिए, मोबाइल की आवाज़ भी फुल कर रखी है, और इसके भी वॉल्यूम फुल कर रखा है। तो दोस्तों, हमारी म्यूज़िक चल रही हुई है। म्यूज़िक चलने से संकेत ये हो रहा है, देख लीजिए हमारा जो कार्ड है लिप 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 हो रहा है। इसका मतलब हमारा गाना इसमें चल रहा है। ये देखिए, इसमें देखिए ये हमारा चल रहा हुआ है, और देखिए लिप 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 हो रहा है, लेकिन हमारी कोई आवाज़ नहीं आ रही है। अब इसका चेक करते हैं इस पर। तो दोस्तों, ज़्यादा हीट हो रही है, तो इसका मतलब है कि हमारी एसी ख़राब हो चुकी है। इसकी कोई चेक करने की ज़रूरत नहीं है, हमारी एसी ख़राब हो चुकी है बिल्कुल, क्योंकि बहुत ज़्यादा हीट हो रही है। तो दोस्तों, आप लोगों को हम इस वीडियो में ऐसे चेंज करके दिखाएंगे, और फिर आप लोगों को चेक करके भी दिखाएंगे कि हमारा स्पीकर के वायर हटा लेते हैं पहले, और फिर इसकी पावर ऑफ कर देंगे। देखिए, इस पावर मैंने इसको हटा दिया। अब क्या करना है, जो हमारा ये एक नेट लगा हुआ है, ये देखिए हिस्टिंग पे, इसको भी खोल लेंगे। बहुत ज़्यादा हीट है, बहुत ज़्यादा हीट हो चुका है। इसको कपड़े की मदद से इसको पकड़ेंगे इस साइड। तो दोस्तों देखिए, हमने 4440 का जो बोर्ड था उसका खोल लिया हुआ है, देख लीजिए। तो ये इसकी हीटिंग जो होती है हमारी बहुत पतली है, और बहुत ज़्यादा हीट हो रही है। तो दोस्तों, ऐसी हीट हो रही है, इसका मतलब हमारी एसी जो है बिल्कुल शॉर्ट हो चुकी है, क्योंकि इसमें आवाज़ नहीं आ रही। अब ये जो हीटिंग होती है, देखिए 4 नेट लगे हुए हैं, 4 नेट लगे हुए हैं इनमें, देख लीजिए 1 2 3 4। इनको चारों को खोल लेंगे। फिर इसके नीचे एसी लगी हुई है हमारी। चार नेट लगे हैं, चारों नेटों को खोल लेना है। इसमें न्यू एसी लगा के देखेंगे कि हमारी आवाज़ आती है कि नहीं आती है। इसको हम चेक करके भी आप लोगों को बजा के भी दिखाएंगे। बने रहिए हमारे वीडियो, लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि वीडियो बहुत यूज़फुल होने वाली है। तो दोस्तों देखिए, मैं चारों नेट खोल लिए हैं। हमारी हीटिंग जो है देख लीजिए, ये बाहर निकल चुकी है। इसको रखते हैं साइड में। और ये देख लीजिए 2 एसी लगी हुई हैं, इनको सीधा कर लेंगे ऐसे, देख लीजिए। अब इनको निकालेंगे। इसको कैसे निकालना है, इसको थोड़ा पेस्ट लगाएंगे इस पर। अभी कनेक्टरों पे इस पर पेस्ट लगा लेना अच्छी तरीके से। दोस्तों देखिए, हमने पेस्ट लगा दिया है। अब क्या करना है, एक शॉर्ट वायर जो होता है, इन पे दोबारा फिर से लगा लेना है।
आयरन की मदद से इसको हीट कर लेंगे पहले। सभी टाइम में हमारे जब सब में पेस्ट पहुंच जाएगा तब हमारी अच्छी तरीके से निकल के आ जाएंगी बाहर। पंप लेना है और इसकी मदद से निकालना है हमें। इसको ऐसे लगाना है, ये देखिए निकल गया। तो दोस्तों देखिए एक ऐसी हमने निकाली हुई है, इसका नंबर देख लीजिए 4440 ही है, देख लीजिए। तो दोस्तों एक हमने कोई ऐसे निकाल ली है, दूसरी इसी तरह से निकाल लेना है, फिर आप लोगों को दिखा रहे हैं। तो दोस्तों देखिए हमने इनकी सोल्डिंग साफ़ कर ली हुई है, दूसरी वाली की भी, और इसको खींच लेंगे ऐसे। देखिए निकल चुकी है हमारी पुरानी वाली ऐसी, और ये देखिए हमारी न्यू ऐसी है, और ये पुरानी। दोनों को निकाल लिया है, इसको रखते हैं साइड। ये हमारी ख़राब हो चुकी हैं, इनको अलग कर देंगे। और हमारी ये दोनों देख लीजिए हमारी न्यू ऐसी है, इनको हम दो इसमें लगी तो दो लगाएंगे इसमें। ये देख लीजिए किस तरह से लगाना है। पहले इसको ऐसे लगा देना, कैसे लगाना है देख लीजिए। जो हमारी ये स्टिंग वाली होती है, इसको ऊपर की साइड रखना है। ये जो हमारी देख लीजिए इसका नंबर दिखा देते हैं आप लोगों को, देख लीजिए 4440 है, CD 4440। ठीक है दोस्तों इसको कैसे लगाना है। जो हमारे ये होता है स्टिंग वाला, इसको उस साइड रखना है, और जो लिखा हुआ है उसको अपने साइड रखना है। तो पहले इसको थोड़ा सा साफ़ कर लेते हैं, यहाँ पे धूल बहुत ज़्यादा है। इसकी जो लिखावट होती है 4440 की, वो अपनी साइड रखना है। इसको पहना देंगे ऐसे, ये लगा दी मैंने, अब दूसरी लगा लेना है। अभी सोल्डर नहीं करना है, इसको सोल्डिंग नहीं करना है। सोल्डिंग जब करना है, जब इसको हीस्टिंग में कस लेना है, तब जाके सोल्डिंग करना है। इसको भी इसी तरह लगा लेंगे, इस तरह से मोड़ देना नीचे की साइड, ऐसे मोड़ देना है दोनों को। ऐसे मोड़ देना है। इसको फिट कर लेना है। दोस्तों देखिए इस तरह से लगा लेना है। अब क्या करना है, अभी सोल्डर नहीं करना है, इसकी हीस्टिंग ऊपर से ऐसे लगा लेना है। इसमें 4 नेट लगे हुए थे, इसको चारों नेटों को लगा लेना है। पहले साइड के लगाने हैं, फिर जाके बीच के लगाने हैं। एक लगा लिया। तो दोस्तों देखिए हमने चारों नेट लगा लिए हैं। अब एक पेचकस से इसको टाइट कर देंगे अच्छी तरीके से। इसको अच्छी तरीके से टाइट करना है चारों को। तो दोस्तों देखिए हमने अच्छी तरीके से इसको हीस्टिंग को, जो इसकी प्लेट होती है हीस्टिंग वाली, इसको हमने अच्छे तरीके से टाइट कर लिए है। अब इसको क्या करना है देख लीजिए किस तरह से हमने इसकी फिनिशिंग, किस तरह से हमने इसको अच्छी तरीके से निकाल लिए है। एक भी प्रिंट हमारी नहीं फटी हुई है। कोई मैकेनिक होता है मार इसको पिंट विंट फाड़ देता है, हमारी देख लीजिए एक भी प्रिंट नहीं फटी हुई। बड़ी आसानी से इसकी हमने ऐसी दोनों निकाल ली और एक भी प्रिंट नहीं फटी। तो दोस्तों इसको सोल्डिंग कर देते हैं, फिर इसको चला के दिखा। दोस्तों कभी भी आप ऐसी इस तरह से लगा के, और सोल्डिंग पहले नहीं करिएगा, स्टिक पहले लगा लीजिएगा और बोल्ट सारे नेट कस लीजिएगा अच्छे तरीके से, फिर इसकी सोल्डिंग कर देंगे। देखिए सोल्डिंग करिएगा। अगर आप लोग ऐसे करोगे, पहले सोल्डिंग कर दोगे फिर स्टिंग ये लगाओगे, तो हमारा क्या होगा, ये प्रिंट फट जाएंगी।
देख लीजिए एक एक प्रिंट हमें अच्छे दोस्तों अच्छे तरीके से सोल्डिंग करेंगे। बहुत हरामी है तुम्हें। दूसरा ऐसी भी ये सोल्डिंग कर लिया अच्छे तरीके से, देख लीजिए। अब आप लोगों को अच्छे तरीके से दोस्तों आप लोगों को पहले दिखा देते हैं अच्छे तरीके से। दोस्तों देख ले किस तरह से फिनिशिंग आई हुई है, एक भी हमारी प्रिंट नहीं इधर उधर फटी हुई है। तो दोस्तों आप लोगों ने देखा किस तरह से हमने इसके ऐसी चेंज करके दिखाई और ना ही हमारी प्रिंट फटी हुई एक भी। शोल्डर वायर जो रिमूव पंप होता है इस तरह का, देखिए जो शोल्डर रिमूव करता है, इससे आप लोग कोई भी कंपोनेंट हटाना हो तो ये सोल्डिंग पंप यूज़ करिएगा। ठीक है दोस्तों हम तो यही यूज़ करते हैं। आप लोग क्या यूज़ करते हैं हमें नहीं पता है। इसको रखते हैं साइड में। हमने इसकी दोनों ऐसी चेंज कर ली है अच्छी तरीके से। अब आप लोगों को इसको पावर दे के दिखा रहे हैं और स्पीकर लगा के भी दिखा रहे हैं। ऐसे पर लगा लेंगे। तो दोस्तों देखिए हमारा पावर आ चुका है, देख लीजिए यहाँ पे लाइट आ चुकी है। अब इसके स्पीकर कनेक्शन, स्पीकर के वायर थे इनको लगा लेना है। और आप लोग देख सकते तो दोस्तों देखिए हमने स्पीकर के तार लगा लिए हैं, देख लीजिए इस साइड लगा हुआ है और हमारा ये पैनल में है। अब इसका आप सॉन्ग चला के आप लोगों को दिखा रहे हैं। दोस्तों देख लिए हमारा किस तरह से आवाज़ बढ़िया से निकालने लगा है हमारा। इसकी ऐसी ख़राब थी दोनों, देख लीजिए इसे देखिए इस तरह से स्पीकर दिखाइए। वो देखिए हमारा स्पीकर रखा हुआ है वहाँ पे, देखिए दूसरे चैनल पे लगा के दिखा रहे हैं। इसको इस वाले से निकाल लेंगे, अब दूसरे पे लगाएंगे। तो दोस्तों जो हमारा ये स्पीकर का कनेक्टर होता है दूसरा वाला, वो हमारा ख़राब है। अब इसको हम डायरेक्ट यहाँ पे लगा के दिखा रहे हैं आप लोगों को। ये यहाँ पे चल चुके हैं। तो दोस्तों आप लोगों ने देखा किस तरह से हमने इसकी ऐसी ख़राब थी दोनों ऐसी चेंज करके दिखाया। अब इसको यहाँ पे बॉडी में इसको देख लीजिए, अब गर्म भी नहीं हो रही। पहले बहुत ज़्यादा हीट हो रही थी, हाथ थोड़ा नहीं जा रहा था। अब देखिए हमने उंगली रख रहा हूँ, कोई भी हीटिंग नहीं है। अब इसको यहीं पे टाइट कर लेंगे, पावर हटा देंगे इसको टाइट कर लेंगे। तो दोस्तों देखिए हमने 4440 का जो बोर्ड होता है उसको मैंने बॉडी में पेंच कस लिया है। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, और जो चैनल पे पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।